मैं अक्सर विकलियों का आँख में मन्जर बनाती हूँ, मगर तेरा तसवर खुद से भी छुप कर बनाती हूँ, मुझे मन्जिल मिले कैसे के मन्जिल खुद भटकती है, मुझे मन्जिल मिले कैसे के मन्जिल खुद भटकती है, वही गर्दिश में रहते हैं, जिने महवर बनाती हूँ, तुम्हारा जिकर करती हूँ, मैं हर एक शेर में अपने, मैं एक पत्थर की मूरत काँच के अंदर मैं। तुम्हारा मौरूद है, तो दिन जो है, वो नजब पढ़ने का नहीं चाहरा है, और खुद के हवाले से नजब में पढ़ी गई, तो एक नजब मैंजिल आपकी समातों की नजब करना चाएं। मैं खुद के जड़ मौसम में भीगती जा रही हूं। मैं खुद के जड़ मौसम में भीगती जा रही हूं। पुदा सांखें हजारों खाबों से आज बोजल सीवों गई हैं। के सो गई हैं। ये मेरा दिल भी बहुत ही आहिस्तवी से अपने अमल को जारी रखिक हुए है। खमोश तनहा अंधेरे कमरे में बंदू मैं। खमोश तनहा अंधेरे कमरे में बंदू मैं महबतों की गुलाब मट्टी का कच्चा कमरा मगर जहां इर्तका की कोई किरन नहीं है। महबतों की गुलाब मट्टी का कच्चा कमरा मगर जहां इर्तका की कोई किरन नहीं है। मेरे तनफुस का ये अमल भी थमा थमा है। फक्त मसामों ने इन दिवारों से खुश्बूओं को कशीद करके हमारी सांसों को तूटने से बचा रखा है। हयात से वाजिवी तालूब बना रखा है। वो मेरे अंदर कभी जो तकलिफ का मर्था वो रुक गया है। मैं अपने माउँ जहिन के तंग रास्पों पर भटक रही हूं। मैं अपनी आखों में जुब रही हूं। खटक रही हूं। मैं अपनी अंदर से बचा रही हूं। शौब को आजिमे सफर रखिए। बेखबर बन के सब खबर रखिए। शौब को आजिमे सफर रखिए। बेखबर बन के सब खबर रखिए। चाहे नजरे हो आस्मानों पर पाउं लेकिन जमीन पर रखिए। चाहे नजरे हो आस्मानों पर पाउं लेकिन जमीन पर रखिए। और मुझको दिल में अगर बसाना है एक सहरा को अपने घर रखिए। चाहे नजरे हो आप लेजे को पुर असर रखिए। और जाने किस वक्त कूछ करना हो अपना सामान मुखत रखिए। जाने किस वक्त कूछ करना हो अपना सामान मुखत रखिए। और एक तुक मुझको देखे जाती हैं अपनी नजरों पे कुछ नजर रखिए। एक तुक मुझको देखे जाती हैं अपनी नजरों पे कुछ नजर रखिए। शौक को आजम सपर रखिए। बेखबर बन के सब खबर रखिए। एक नजर्म है सिरा। मुझको भी याद है वो दिन जब मैंने गली के एक रूकर पर एक मुझको उस पर प्यार आया। और मैंने दिल में सोचा था कि इसको को भी सुचूदी है। एक दिन वो भी आएगा जब कली के नन्य मुन्ने बच्चे इसके फलों को तोड़ेंगे और इसके विर्चुपन छुपाई खेलेंगे। लेकिन फिर ये सोचा था फल इसके अच्छे ना हुए तो गर ये पौदा वहशी निकला कांटों वाला दिल ने ये आवाज मकर दी फलना सही साया तो होगा। इसकी घनी च्छाओं में जाने कितने मुसाफिर सस्ता आएंगे कितने परिंदारां करेंगे। इसकी छाल और इसकी लंबी शाखों से पास की कच्छी बस्ती के कितने ही ठंडे चुलों को आग मिलेगी। फिर मैंने पौदे को सीचा, खूपी सीचा। अप्वो मुनसे कद्मे काफी बढ़ा हुआ है। अप्वो मुनसे कद्मे काफी बढ़ा हुआ है। उसकी घनी तवाना शाखें मेरे दस्तो बाजू से किता पद्वारें। लेकिन इस दम मेरी ये बेनूर सी आँखें तक्ती है है रस से उसको। कि आज तो वो कुछ हुआ है लोगों जो मैंने सोचा ही ना था। जिसका मेरे खुआबों में कहीं भी कोई जिक्र नहीं था। चंद अंजाने लोगों ने मेरे घर में नख्म लगाकर सब कुछ लूट लिया मेरा और मुझको उसी पेड़ की उची शाख से फासी पर नट गया है।